अस्सलामुअलैकुम। आज एक बहुत ही मज़े का स्प्रिंकल तैयार किया है लव बर्ड्स के लिए। इसमें गई है कनेरी सीड्स, फिर इसमें गई है सौंफ, उसके बाद इसमें जो चीज़ ऐड की है वो है तिल। आप तिल सफ़ेद भी ले सकते हैं और ब्लैक भी ले सकते हैं। उसके बाद चारे मगज़ इसमें गए हैं, उसके बाद मेथी दाना इसमें गया है, उसके बाद इसमें कलवंजी गई है, उसके बाद इसमें काला नमक ऐड किया गया है, उसके बाद इसमें मेथरे ऐड किए गए हैं। तो ये देखिए कितना ही अच्छा और कितना प्यारा सा स्प्रिंकल बन गया है। इसको सॉफ्ट फूड के ऊपर आप डाल के बर्ड्स को दें। बर्ड्स सर्दी से बचेंगे, हीट पे आएंगे। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना।